हेलो दोस्तों, तो ये बनाई मैंने फ्रांस बीन की वीडियो और ये लगा रखी थी मम्मी ने। और ये है भाभी लोगों का घर और मम्मी ने है उनके खेत में बीन्स लगाई थी। उसके बाद मैंने बनाई थोड़ा सा वीडियो। मैंने कहा क्यों ना, तब तक मम्मी ने निकाला यहाँ पे घास और घास को बांध रही थी। उसके बाद यहाँ पे भी उनका खेत है। यहाँ पे पता नहीं क्या लगा रखा है, नीचे सामने का व्यू है, नीचे गांव है। और आपको ये वीडियो अच्छी लगी दोस्तों तो लाइक और कमेंट करना। यहाँ का व्यू कैसा लगा आपको।